क्या प्रॉब्लम था आपको? मेरे को जो है सर्दी, खांसी, सर में दर्द और नाक में पानी भर रहा था कंटिन्यूसली, बुखार थे। तो मेरे को पूरा कोविड-19 सिम्टम्स थे, लेकिन डर की वजह से दवा डॉक्टर ने इसको नहीं बताया जी फिर है ना हमें एड्रेस दे के हमें कभी ट्राई करो बोल के जी। फिर मैं यहाँ पर आया तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे को 2 से 3 दिन में इम्प्रूवमेंट मालूम हुआ। जी। मैं फिर कंटिन्यू करा फिर 3-4 दिन में अल्हम्दुलिल्लाह टोटल कवर हो गया मेरे को। अभी कुछ प्रॉब्लम नहीं है? अभी सर्दी, अल्हम्दुलिल्लाह खांसी, सब ठीक, बुखार सब अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है, सब पूरा टोटली कम है हमें से। और मुझे इतना फर्क हुआ कि मैं अपने और फैमिली वालों को बोला कि आइए आप भी होम्योपैथी में आकर ट्रीटमेंट लीजिए। और मैं सब रिलेटिव्स और फ्रेंड्स को मैं बोलता हूँ कि आके होम्यो में ट्राई करो एक बार। यानी आपको जो प्रॉब्लम थे टोटली कोविड-19 के सिम्टम्स थे? हाँ, पूरे कोविड-19 सिम्टम्स थे, लेकिन अब जो चल रहा माहौल उससे डर के मैं कहाँ टेस्ट नहीं कराया जी। एलोपैथी के भी टैबलेट्स खाया, मैं 1 हफ्ता खाया जी। लेकिन कुछ फर्क नहीं मालूम। फिर यहाँ होम्यो में आया मैं, अल्हम्दुलिल्लाह 2 से 3 दिन में 50 से 70% रिजल्ट मालूम है। ओके। फिर मैं कंटिन्यू किया, अल्हम्दुलिल्लाह 100% क्यूर होगा। अभी अल्हम्दुलिल्लाह मजे में हो, ना सर्दी, खांसी, ना सब अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है जी ओके।